सब दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं मनीषा पंचाल। एक नया फलक में आप सबका स्वागत है। मेरा आज का वीडियो सर्दी जुकाम और खांसी पे है। बार बार जिसको खांसी आती है, बार बार जुकाम हो जाता है, बार बार सर्दी हो जाती है, तो आप लोग क्या कहेंगे कि उसकी शरीर की तासीर ऐसी है जैसे उसे बार बार सर्दी जुकाम हो जाती है। एक सीजन से दूसरी सीजन बदले तब भी आपको सर्दी जुकाम हो जाता है। तो ऐसा नहीं है, हम कहीं गलतियां करते हैं। क्योंकि देखो, हम बाहर जाते हैं तो बाहर का वायरस तो हमें आता ही है, और बाहर का वायरस के साथ हमारा शरीर लड़ता रहता है। और वो लड़ने के बाद हमारे श्वेत कणों जो है, हमारे शरीर में 3 कण होते हैं, रक्त कण, श्वेत कण और त्राक कण। हमारा शरीर जो श्वेत कण है, वो श्वेत कण हमारे बाहर के वायरस से लड़ते रहते हैं, और जब वो श्वेत कण मर जाए तब उसकी डेड बॉडी बोलते हैं। वो डेड बॉडी है या कफ है, अब उसे हमें बाहर निकालना है या अंदर स्टोर करना है, वो आपको सोचना है। अगर इसको अंदर ही रखेंगे तो हमें बार बार सर्दी जुकाम होगा, लेकिन इसे हमें बाहर निकालना है। तो पहले तो जब भी सर्दी जुकाम खांसी हो तो उसे तुरंत नहीं मिटाइए, उससे धीरे धीरे मिटाइए। वैसे तो सर्दी जुकाम 3 दिन या 5 दिन या 7 दिन रहता है, लेकिन 3, 5 या 7 दिन में आपको ऐसी दवाई करनी है कि जिसकी वजह से 6-7 महीने के बाद या तो बहुत लॉन्ग टाइम के बाद सर्दी जुकाम या खांसी हो, क्योंकि इसमें हमारी सावधानियां रखनी है। ये सर्दी जुकाम, ये रोग ऐसा है कि वो नेचुरल तरीके से मिटता है, इसकी दवाई की कोई ज़रूरत नहीं है। तो पहले तो जब भी हमें सर्दी जुकाम खांसी हो तो क्या करें, क्या ना करें, दवाई बिल्कुल ना लें। क्योंकि इससे क्या है कि दवाई, हम एलोपैथी दवा लेंगे तो हमें 2 दिन में अच्छा हो जाएगा, लेकिन जो हमारा कफ है वो फेफड़ों में एक जगह जमा हो जाएगा, और हमारे फेफड़ों में वो कफ है वो सूख जाएगा, और सूख जाने के बाद वो 2-3 या जितना भी टाइम जब भी मिलेगा वो कफ ज़्यादा बन के बाहर आएगा। तो हम कभी भी सर्दी और खांसी या जुकाम की दवाई 2 दिन में करके बंद ना करें। हाँ, खांसी ज़्यादा बढ़ रही है तो उसे हम दवाई लेके हम बंद कर सकते हैं, लेकिन वो कफ को तो हमेशा बाहर निकालें, क्योंकि इससे हमारे फेफड़े भी कमज़ोर हो जाते हैं। अगर हमारे बार बार ये हम दवाई लेते हैं, सर्दी जुकाम जिसको बार बार होता है वो तुरंत ही 2 दिन में मिटा देगा, तो धीरे धीरे उसके फेफड़ों में वो कफ जमा हो जाएगा और कफ सूख जाएगा। सूख जाने के बाद हमारा जो फेफड़ा है वो पिंजर है, और इसमें जब जमा होता है तब हमारे फेफड़े कमज़ोर हो जाते हैं, और आगे जाके अस्थमा, दम या न्यूमोनिया, इन 3 बीमारियों को हम रोक नहीं पाते। तो हमको जब भी कफ हो, जब भी सर्दी जुकाम हो, तो कफ को अवश्य बाहर निकालिए, कफ को अंदर जमा मत होने दीजिए। तो पहले क्या ना करें, दवाई लेके तुरंत उसे आप बंद ना कीजिए। खांसी आती है तो बंद कर दीजिए, लेकिन कफ है तो उसे दवाई लेके तुरंत ही उसे अंदर ना अंदर मत रोकिए, उसे बाहर आने दीजिए। अब क्या करें कि जिसकी वजह से हमारा कफ बाहर आ जाए। तो मैं जितनी टिप्स बता रही हूँ इसमें से 1-2 कीजिए, आपको 3 दिन या 5 दिन में सारा कफ बाहर आ जाएगा। तो नंबर 1, गुनगुना पानी में जितनी बार भी आपको पानी पीना है गुनगुना, तो थोड़ी सी सौंठ डाल के पीजिए। इससे क्या होगा, सौंठ गर्म है और हमारा कफ पतला होके बाहर आ जाएगा। नंबर 2, भुने चने, भुनी प्याज, भुना लहसुन, खजूर या पॉपकॉर्न, ये 5 चीज़ों में से कोई एक चीज़ ज़्यादातर खाइए। इससे क्या होगा, क्योंकि रफ खुराक बोला जाता है इसे, ये रफ खुराक कफ को लपेट के बाहर निकालेगा। नंबर 3, हल्दी वाला दूध पीते हैं तो अच्छा है, लेकिन हल्दी वाला पानी पीजिए। क्योंकि दूध भी कफ कारक है, लेकिन पानी में एक गिलास गुनगुने पानी में हल्दी और थोड़ा सा नमक डाल के वो पीजिए, इससे भी कफ बाहर निकलेगा। नास लीजिए, आप दिन में 2 बार नास लीजिए तो भी आपका कफ बाहर निकलेगा। और जब भी आपको कफ बनता है शरीर में,
तो एक तो आपको आपके शरीर में विटामिन सी की कमी है, तो विटामिन सी अवश्य लीजिए। हाँ, आपको थोड़ी बहुत खांसी आ रही है तो आप विटामिन सी बिल्कुल ना लीजिए, क्योंकि खांसी बढ़ जाएगी आपकी। तो क्योंकि खांसी कब आती है? फेफड़े, अब हमारे फेफड़े में जो कफ जमा है उसे बाहर निकालने के लिए आती है, और जब आप विटामिन सी लोगे तो कफ पतला होगा और उसे बार बार बाहर निकालेंगे, तो इसीलिए खांसी बढ़ जाएगी। तो आप विटामिन सी लीजिए जब आपको खांसी ना आती हो तब। अगर खांसी आती है तो विटामिन सी बिल्कुल ना लीजिए। लेकिन अगर आपको सिर्फ सर्दी और जुकाम है तो गुनगुने पानी में नींबू डाल के पी सकते हो, और कोई भी खट्टे फल खा सकते हो। हाँ, आंवले बिल्कुल ना खाइए, क्योंकि आंवले खट्टे हैं, संतरे खट्टे हैं, वो आपको सर्दी बढ़ा देगा। आपको भले वो विटामिन सी है, लेकिन वो कब खाना चाहिए? सर्दी जुकाम ना हो इसीलिए खाना चाहिए, लेकिन सर्दी जुकाम हो तब ना खाना चाहिए, तो बढ़ जाएगी आपकी सर्दी। तो बस ये थोड़ी सी सावधानियां रखोगे तो आपको कफ बाहर निकलेगा और सर्दी जल्दी नहीं होगी। क्योंकि हर महीने, हर 2-3 महीने जिसको सर्दी होती है वो लोग हमेशा दवाई लेके उसका कफ फेफड़े में रहने देते हैं, वो फेफड़े में से बाहर नहीं निकालते। तो आप ये जो बार बार सर्दी जुकाम हो रही है, इसके लिए खास उपाय है कि मैंने जितनी भी आपको टिप्स बताई, इनमें से 1-2 टिप्स आप 2-3 दिन कर कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा 5 या 7 दिन से ज़्यादा आपका कफ नहीं टकेगा, और एक बार हमारे फेफड़े क्लीन हो गए फिर इसे भरते भरते बहुत समय लगेगा और आपको जल्दी कफ नहीं होगा। 5 महीने, 6 महीने, उससे भी ज़्यादा आपको सर्दी जुकाम नहीं आएगा। तो मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए।